ସାଙ୍ଗମାନେ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ଗୋଟେ କଥା ମନେ ରଖନ୍ତୁ ଯେ କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଆଉ ଟିକିଏ ଭଲ ଭାବରେ ଶିଖିବା ପାଇଁ ଆଉ ଟିକିଏ ଭଲ ଭାବରେ ଜାଣିବା ପାଇଁ ମୁଁ ଯେଉଁ ଓଡ଼ିଆ ଭାଷାରେ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ବହିଗୁଡ଼ାକ ଲେଖିଛି କମ୍ପ୍ୟୁଟରର ଫଣ୍ଡାମେଣ୍ଟାଲ ମାଇକ୍ରୋଟ ୱାର୍ଡ଼ ମାଇକ୍ରୋଟ ଏକ୍ସେଲ ମାଇକ୍ରୋ ପାୱାର ପଏଣ୍ଟ ଫଟୋସପ୍ ପେଜମେକର କୋରେଲର ଓଡ଼ିଆ ଟାଇପିଂ ଇଂଲିଶ ଟାଇପିଂ ହିନ୍ଦୀ ଟାଇପିଂ ଆକାଉଣ୍ଟିଂ ଟାଲି ଡିସିଏ ପିଜି ଡିସିଏ କୋର୍ସ ପାଇଁ ଗ୍ରାଫିକ୍ ଡିଜାଇନିଂ କୋର୍ସ ପାଇଁ ଯେଉଁ ବହିଗୁଡ଼ାକ ଲେଖିଛି ଏ ବହିଗୁଡ଼ାକ ଆପଣଙ୍କର ବହୁତ କାମରେ ଆସିବ। ଯଦି ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ ଗୋଟେ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଅଛି ତାହେଲେ ଏ ବହିଗୁଡ଼ାକ ଆପଣ ନିଅନ୍ତୁ। ଏଥିରେ ସବୁ ଓଡ଼ିଆ ଭାଷାରେ ଲେଖା ହେଇଛି ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲ ଭାବେ, ମାନେ ଷ୍ଟେପ୍ ବାଇ ଷ୍ଟେପ୍। ମନେ କରନ୍ତୁ ଆପଣ ମାଇକ୍ରୋଟ ୱାର୍ଡ଼ ଖୋଲିବେ, ମାଇକ୍ରୋଟ ୱାର୍ଡ଼ ଖୋଲା ପରେ ଯେଉଁ ମେନୁ ଗୁଡ଼ାକ ଆପଣ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ପରଦାରେ ଦେଖୁଛନ୍ତି, କେଉଁ ମେନୁରେ କ୍ଲିକ୍ କଲେ ତା'ର ଫଙ୍କସନ୍ ଗୁଡ଼ାକ କ'ଣ ହେବ, କାହା ଉପରେ କେଉଁ କମାଣ୍ଡ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କଲେ ତା'ର ଫଙ୍କସନ୍ ଗୁଡ଼ାକ କ'ଣ ହେବ, ଏଗୁଡ଼ା ସବୁ ଓଡ଼ିଆ ଭାଷାରେ ଲେଖା ହେଇଛି। କମ୍ପ୍ୟୁଟରର ପ୍ରାଥମିକ ଶିକ୍ଷା ପାର୍ଟ ୱାନ୍, ପାର୍ଟ ୱାର୍ ପାର୍ଟ ଟୁ, ମାଇକ୍ରୋଟ ୱାର୍ଡ଼ ମାଇକ୍ରୋଟ ଏକ୍ସେଲ ପାୱାର ପଏଣ୍ଟ ଫଟୋସପ୍ ପେଜ୍ ମେକର ସର୍ଟକଟ୍ କି ହେବ କମ୍ପ୍ୟୁଟର, ଓଡ଼ିଆ ଟାଇପିଂ ଇଂଲିଶ ଟାଇପିଂ ହିନ୍ଦୀ ଟାଇପିଂ ଡିସିଏ ପିଜି ଡିସିଏ କୋର୍ସର ଆକାଉଣ୍ଟିଂ ଟାଲି, ଏସବୁ ସବୁ ପ୍ରକାର ବହିଗୁଡ଼ାକ ଏଥିରେ ଅଛି। ତ ଆପଣ ଯଦି ବହିଗୁଡ଼ାକ ନେବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ତାହେଲେ ତଳେ ମୋର ନମ୍ବର ଦିଆହେଇଛି, ଆପଣ ସେଇଥିରେ ମୋତେ ମେସେଜ୍ କରିକି ଆପଣ ବହିଗୁଡ଼ାକ ମଗାଇ ପାରନ୍ତି। MRP ଷ୍ଟିକର ବା ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ରିଟେଲ୍ ପ୍ରାଇସ୍ ଯେଉଁଟା ଷ୍ଟିକରିଂ କରାଯାଏ, ଯେଉଁଟା ଡିଜିଟାଲ ପ୍ରିଣ୍ଟରରୁ ବାହାରେ, ସେ ଡିଜାଇନ୍ଟା ଆମେ କେମିତି କ'ଣ କରିବା ପେଜ୍ ମେକରରେ? ସେଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି ସବୁଥିରେ କରିହେବ, ପେଜ୍ ମେକରରେ କରିହେବ, ଫଟୋସପ୍ରେ କରିହେବ, କୋରେଲର ବି କରିହେବ, କିନ୍ତୁ ପେଜ୍ ମେକରରେ ତା'ର ମେଜରମେଣ୍ଟଟା ଆମେ କେମିତି କ'ଣ ନେବା, ପୁରା ଏକଦମ ସାଇଜ୍ ହୋଇକରି ପଡ଼ିବ ସେ ବିଷୟରେ ଆମେ ଜାଣିବା। ପେଜ୍ ମେକର ଅଲରେଡ଼ି ମୁଁ ଏଠି ଖୋଲିଛି, ଏଠି ମୁଁ କ'ଣ କରୁଛି ନା ଗୋଟେ ନୂଆ ଫାଇଲ୍ କ୍ରିଏଟ୍ କରୁଛି। ନୂଆ ଫାଇଲ୍ କ୍ରିଏଟ୍ କରିବା ପାଇଁ ମୁଁ ଏଠି ଫାଇଲ୍ରେ କ୍ଲିକ୍ କରୁଛି, ଫାଇଲ୍ ମେନୁ ଯେଉଁ ଅଛି ଫାଇଲ୍ ଏଡ଼ିଟ୍ ଲେଆଉଟ୍ ମେନୁ, ଏଠି ନ୍ୟୁରେ କ୍ଲିକ୍ କରୁଛି। ନ୍ୟୁରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବା ପରେ ଏଠି A4 ସାଇଜ୍ ଯେଉଁଟା ନେଉଛି, A4 ସାଇଜ୍ ନେଲା ପରେ ଏଠି ଓକେରେ କ୍ଲିକ୍ କରୁଛି। ତା'ପରେ ଏ ଯେଉଁ ସ୍କେଲ୍ ଅଛି, ଏ ଯେଉଁ ବାଁ ପଟରେ ଉପରେ ଯେଉଁ ସ୍କେଲ୍ ଅଛି, ରାଇଟ୍ କ୍ଲିକ୍ କରୁଛି, ମିଲିମିଟରରେ କ୍ଲିକ୍ କରୁଛି, ଏଠି ରାଇଟ୍ କ୍ଲିକ୍ କରିକି ମିଲିମିଟରରେ କ୍ଲିକ୍ କରୁଛି। ଇଞ୍ଚେସ୍ ମାପଟା ଟିକିଏ ମାନେ ମେଜରମେଣ୍ଟ ନେବା ପାଇଁ ଟିକିଏ ଅସୁବିଧା ହୁଏ, ମୋତେ ତ ଫିଲ୍ ଲାଗେ ଯେ ଇଞ୍ଚେସ୍ ମାପଟା ଟିକିଏ ମାନେ କମ୍ଫର୍ଟେବୁଲ ଲାଗେନି, ତେଣୁ ମୁଁ ମିଲିମିଟର ସବୁବେଳେ କାମ କରେ। ତ ପେଜ୍ ମେକର ଯେଉଁମାନେ ନୂଆ ନୂଆ ଶିଖୁଛନ୍ତି ସେମାନେ ଆଜିର ଏ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖନ୍ତୁ, ବହୁତ ସହଜ ସରଳ ଭାବରେ ଆପଣ ଏ କାମଟା ଦେଖିକରି କରିପାରିବେ, କିଛି ମାନେ କ୍ରିଟିକାଲ୍ କାମ ନୁହେଁ, ବହୁତ ମାନେ କମ୍ ଟୁଲ୍ସ ଏଥିରେ ଅଛି, ଆପଣ ଆରାମରେ ଶିଖିପାରିବେ। ଏତେ କାମ ସରିଲା ପରେ ମୁଁ ଏଠି କ'ଣ କଲି ନା ଫାଇଲ୍କୁ ଯାଉଛି, ଏଠି ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ସେଟ୍ଅପ୍ରେ କ୍ଲିକ୍ କରିକି ଏଠି କରିଦେଉଛି ଇନ୍ସାଇଡ଼୍ରେ 15, ଆଉଟସାଇଡ଼୍ 15, ଟପ୍ରେ 15, ବଟମ୍ରେ 15। ଏଇଟା ହେଉଛି ଆପଣଙ୍କର ଗ୍ରିଲ୍ ଲାଇନ୍ ସେଟିଂ ହୋଇଯିବ। ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇ ଯେଉଁ ଗାରଟା ପଡ଼ୁଛି ଏଇଟା ଗୋଟେ ମାନେ 15 15 15 15 mm ଛାଡ଼ିକି ରହିବ। ତା'ପରେ ଓକେରେ କ୍ଲିକ୍ କରୁଛି। ତା'ପରେ ଆସିଲା ମେନ୍ କାମ, ଆମେ କେମିତି ସେ ଯେଉଁ MRPଟାକୁ ସେ ବକ୍ସ କେମିତି କ'ଣ ସେଟିଂ କରିବା, ତା'ର ମାପ ଚୁପ କେମିତି କ'ଣ ନେବା ସେ ବିଷୟରେ ଆମେ ଜାଣିବା। ଦେଖନ୍ତୁ ମୁଁ ପରଦାକୁ ଟିକିଏ ବଡ଼ କରିଦେଉଛି, ପରଦାକୁ ବଡ଼ କରିବା ପାଇଁ Ctrl+2 ପ୍ରେସ୍ କରୁଛି। ଆଚ୍ଛା, ତା'ପରେ ମୁଁ ଏଠି କ'ଣ କରୁଛି ନା ଏଇ ଜାଗାରେ କ୍ଲିକ୍ କରୁଛି, ଏଇଟା ହେଉଛି ରେକ୍ଟାଙ୍ଗଲ୍ ଟୁଲ୍, ଏଇଠି କ୍ଲିକ୍ କରିକି ମୁଁ ଏତିକି ବଡ଼ ଗୋଟେ ନେଉଛି। ତ ଏତିକି ବଡ଼ ଏଇଟାକୁ ଆମକୁ ମାନେ ପର୍ଟିକୁଲାର ଏମିତି ଗୋଟେ ଅନୁମାନ ହିସାବରେ ପକାଇଲେ ହେବନି, ତା'ର ମେଜରମେଣ୍ଟ ଅନୁସାରେ ଆମକୁ ପକାଇବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ। ତ ପର୍ଟିକୁଲାର ଆମକୁ ମନେ ରଖିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ ଯେ ଏଇଟା କେତେ ମିଲିମିଟର ହେଲା, ତେଣୁ କେତେ ମିଲିମିଟର ହେବା ପାଇଁ ହେଲା ତାହା ଜାଣିବା ପାଇଁ ପଏଣ୍ଟର ଟୁଲ୍ରେ କ୍ଲିକ୍ କରୁଛି, ଏତିକି ଏଇଟା ମୁଁ ସିଲେକ୍ଟ କରିଦେଉଛି। ଠିକ୍ ଅଛି, ସିଲେକ୍ଟ କରିବା ପରେ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ପ୍ୟାଲେଟ୍ ସୋ କରୁଛି, କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ପ୍ୟାଲେଟ୍ ସୋ କରିବା ପରେ ମୁଁ ଏଇ ଜାଗାରେ କ୍ଲିକ୍ କରୁଛି ହେଲା। ଏଇ ଜାଗାରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବା ପରେ ଆର ଦେଖନ୍ତୁ ୱାଇଡ଼୍ ଜଣାପଡ଼ିଲା 24.8, ହାଇଟ୍ ହେଉଛି 12.2 mm। ତ ଆପଣ ସବୁବେଳେ ଗୋଟେ କଥା ମନେ ରଖିଥିବେ ଯେ ଷ୍ଟିଲ୍ ସ୍କେଲ୍ ଗୋଟେ ପାଖରେ ରଖିଥିବେ, ମିଲିମିଟର ସେଣ୍ଟିମିଟର ଇଞ୍ଚେସ୍ ମାପଚୁପ ହେଉଛି ମେନ୍ କଥା, ଯେକୌଣସି ଆପଣ ଡିଜାଇନ୍ କରନ୍ତୁ। ଆଚ୍ଛା, ୱାଇଡ଼୍ ମନେ କରନ୍ତୁ ଆମେ ଏଠି ରଖିବା 25, ଆଉ ହାଇଟ୍ ରଖିବା ମନେ କରନ୍ତୁ 10। ଠିକ୍ ଅଛି, ତା'ପରେ କିବୋର୍ଡ଼ରେ ମୁଁ ଏଣ୍ଟର୍ ମାରିଲି, ଏଇଟା ଏତିକି ବଡ଼ ହୋଇଗଲା, ତାହେଲେ 25 mm 10 mm ଏଇଟା ହାଇଟ୍ ରହିଲା। ତ ଏଇଟାକୁ ମୁଁ ଏବେ କ୍ଲୋଜ୍ କରିଦେଉଛି, ଏଇଟା ମୁଁ କ୍ଲୋଜ୍ କରିଦେଉଛି। ଆଚ୍ଛା, ତା'ପରେ ଆମେ କ'ଣ କରିବା ନା ମାନେ ଡାହାଣକୁ ଆମେ ଚାହିଁଲେ, ଆକ୍ଚୁଆଲି କ'ଣ ଆମେ ଚାହିଁଲେ ମାନେ ଏମିତି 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 କରିକିରି ଏମିତି ଏମିତି କରିକିରି ପକାଇ ଦେଇପାରିବା, କିନ୍ତୁ ଏଇଟା ପ୍ରୋସେସ୍ ନୁହଁ। ତ ପ୍ରୋସେସ୍ କ'ଣ, ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠି ଗୋଟେ ଗ୍ୟାପ୍ ଅଲଗା ରହିଲା, ଏଠି ଗ୍ୟାପ୍ ରହିଲା, ଏଠି ଗ୍ୟାପ୍ ଯେଉଁ ଅଲଗା ରହିଲା, ଏସବୁ ଜିନିଷଟା ଏମିତି ଆମେ କରିପାରିବା, କିନ୍ତୁ ଏଇଟା ମାନୁଆଲି ଆମେ ନ କରିବା ପାଇଁ ମୁଁ ଏ ଟେକ୍ନିକ୍ଟା ଆପଣଙ୍କୁ କହୁଛି। ଅଟୋମେଟିକ୍ ଭାବରେ ଆପଣ ଦେଖିବେ ଯେ ଡାହାଣକୁ ଅଟୋମେଟିକ୍ ଭାବରେ ପୁରା ପଡ଼ିଯିବ, ତଳକୁ ବି ସେମିତି ଅଟୋମେଟିକ୍ ଭାବରେ ପୁରା କପି ପେଷ୍ଟ ହୋଇକି ରହିଯିବ। ଆଚ୍ଛା, ଏତିକ ସିଲେକ୍ଟ କରିକି ମୁଁ ଏବେ Ctrl+J ପ୍ରେସ୍ କରୁଛି, Ctrl+J ମାନେ ଏଠି କଲର୍ ଆପଣଙ୍କର ଏଠି ଦେଖାଇବ। ହଁ, ଆଉ ଗୋଟେ କଥା ଏଠି କହି ରଖୁଛି, ଏଇ ଜିନିଷଟାକୁ ମୁଁ ଆଉ ଗୋଟେ କପି କରୁଛି। ଠିକ୍ ଅଛି, ଆଉ ଗୋଟେ କପି କରୁଛି ମାନେ ପଏଣ୍ଟର ଟୁଲ୍ରେ ସିଲେକ୍ଟ କରିକି Ctrl+C Ctrl+V ଆଉ ଗୋଟେ ପେଷ୍ଟ ହୋଇଗଲା। ତ ପ୍ରଥମଟାକୁ ମୁଁ କ'ଣ କରୁଛି ନା ଏଇଟାକୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିକି ଏଇଟାକୁ ମୁଁ କଳା କଲର୍ କରିଦେଉଛି। କଳା କଲର୍ କଲି ମାନେ ଏଠି ଦେଖନ୍ତୁ
एठी तीनटा ऑप्शन रहुछि। एठी जदि आपण क्लिक करिवे एटा एर होची बॉर्डर, एटा होची तार इनर, एटा होची इनर आ बॉर्डर। तेणु एटा भी ध्यान रखंतु जे कोटा सिलेक्ट हेकर अछि। तेणु मु एटा को सिलेक्ट करिक एटा को माने ऑल ब्लैक कर देली। तापर मु कोन करछि ना एटा गुटे छोटो कर दउछि, ठीक अछि। एटा गुटे छोटो कर दउछि, एठु टाणी करी छोटो कर दउछि। तापर एई जिंसटा को एठी रखि दउछि। एठी रखि देला पर देखंतु मो आको कोन करते ना दीटा को पॉइंटर टूल ले सिलेक्ट करी करी एमती टाणी दउछि। तो एटा को एबे क्लोज कर दउछि। पॉइंटर टूल ले दीटा को सिलेक्ट कली। दीटा को सिलेक्ट करबा परे सिलेक्ट करबा परे मो एठी कोन करू ना एलिमेंट को जाई करी एलाइन ऑब्जेक्ट एठी क्लिक करू छी। एलाइन ऑब्जेक्ट रे क्लिक करबा परे मो एई जारे क्लिक करू छी, ठीक है। एई जारे क्लिक करू छी, तापर एई जारे क्लिक करू छी, तापर ओके रे क्लिक करू छी। देखंतु ये दीटा समान भाबरे रहि गेला। तापर दीटा सिलेक्ट करुच्छे मु एबे कंट्रोल जी मार दउछि बा ग्रुप कर दउछि। कंट्रोल जी मारला पर एटा ग्रुप हे गेला। तापर एटा को टिके मु तळ को नि आसीले, ठीक अछि। एटा हे गेला गोटे। तापर आमे लेखिबा, लेखिबा पई गोटे कथा मन रखंतु जे आपण ए जो लेखिबा पई एटा होछि टेक्स्ट। एटा होछि टी लेखाइ जो एटा टेक्स्ट। एठी क्लिक करिवे। तापर कोन करिवे ना आपण एठी डायरेक्ट एठी क्लिक करिवे नाही। आपण कोन करिवे ना एठी क्लिक करिकरि एठी माउस रो बा बडा प्रेस एंड होल्ड करिकरि एठी जति बडा माने एटा जति बड़ जो कलाटा जति बड़ सही एरिया पर्यटन आमको ये सिलेक्ट करके ये छाड़दा ये तापर आम लिखा ये मन कर एमआरपी लिखा जीव, ठीक अच्छे। एमआरपी मुझे लिखिली। एमआरपी लिखला परे आकु ऑल सिलेक्ट कर दिली। ऑल सिलेक्ट करबा परे से मुझे यदि ये जिनसटा को हाँ ये गोटे बोल्ड कर दूसरी बड़ कर दूसरी आए हाँ बड़ करदे ये एरियल फंट देदे। एरियल फंट भी ये आपड़ फंट चेंज करने कंट्रोल पैलेट आपको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करापर कंट्रोल पैलेट शो करेंगे। कंट्रोल पैलेट केमती कौन शो करा से विषय में पूर्व भिडियो कही तथा ये आउ थे कहीदे कीबोर्ड में जो आप कंट्रोल आउ सेमिकलम अच्छी से आप प्रेस करेंगे। कंट्रोल आउ सेमिकलम तापर एतक सिलेक्ट करापर फंट को सिलेक्ट कली। तापर एठी सिलेक्ट करी एरियल ए आर आई मारदे पलि आस कीबोर्ड में एंटर मारदे एरियल फंट चेंज हो गला। तापर ये जिनसटा मुझे ये रखुच्छी तेल कला को कला मिसीगला आ देखा ना। तेणु आम कौन करने पड़ो ना ये जो धला अक्षर को ए कला अक्षर को आम धला करने पड़ो। धला करने मुझे ना कंट्रोल ए प्रेस मैंने अल् सिलेक्ट करदेली। पुणी से कंट्रोल जे प्रेस कली। कंट्रोल जे प्रेस करा ये हूँ कलर अप्सन मैंने विभिन्न प्रकार कलर आपड़ करेंगे। ये जी क्लिक करेंगे यहाँ नालिया हो गला। एटी जदि क्लिक करेंगे यहाँ नेलिया हो गला। तापर एठी आमे कौन करिया ना एठी धला अक्षर गोटे कथा मन रखे धला अक्षर कौन से नए ह्वाइट कलर न था थाए पेपर कलर। तेणु एठी आमे ए जो पेपर देखुचंती एठी आमे क्लिक करिवा एटा पेपर कलर हो गला। पेपर कलर हो गला पर देखो एटा आपण भावते एटा कुआडे गायब हो गला किंतु एटा गायब हैनी एटा अच्छी कारण आमर ए जो परदाटा धला आउ ए जो टेक्स्टटा भी धला हो गला। तेणु धला को धला मिसले कुआडे को देखा जीव। तेणु एटा को करिया ना आमे पॉइंटर टूल ले क्लिक करिकि एठु ता एठी कि नै जिबा, ठीक अच्छे। ये नहीं सारापर यह देखाला जेहतु धला रहा जेहेतु कला उपर रहा धला तेणु यहाँ देखाला। तेणु यहाँ कौन हुए बेले बेले ना देखो बेले बेले कौन हुए ना यही अक्षरटा मानने पछपट को रही जाए जोटा कि देखा जाए तेणु आमको से मानने सामना को आने पड़े। तेणु से आप ध्यान रखिए। तापर मुझे ना एमआरपी रहा एमआरपी रहा आम बर्तमान तीन टा जिनस रहा गोटे हूँ ये जो चारिगर जो बॉर्डरटा तापर ये जो कला बॉर्डरटा तापर एमआरपी तीन टा जिनस रहा। तापर आम कौन कर देखो पॉइंटर टूल मोर क्लिक करके एमआरपी क्लिक करुच्छे तार हैंडलटा यंत अच्छी तो एपर्तंत लंबी नहीं बुझे कि आपड़ जब डायरेक्ट यूट्यूब एमती प्रेस कर लिखीदे तेल एपर्तंत लंबी जाता तेणु एमती न करी आपड़ केवल ये यार भितर रखिए। तापर आपको ऑल सिलेक्ट कर दूसरी ग्रुप कर दूसरी कंट्रोल जी मारिक ग्रुप करदे। तापर आपको मुझे कॉपी करुच्ची, ठीक अच्छे। कॉपी कला कॉपी कली मैंने कंट्रोल सी मारे कि राइट क्लिक करके कॉपी कली। कॉपी कला मुझे ना ये भल लक्ष्य करूँ लेआउट को जाऊँगी सॉरी एडिट रे क्लिक करके पेस्ट मल्टीपल रे क्लिक करुच्ची। पेस्ट मल्टीपल रे क्लिक करने गोटे कथ लक्ष्य करूँ जो पेस्ट आम ये केतेटा कॉपी करवा एठी केतटा जगह धरव एटी गोटे मानने गोटे अनुमान भाव में आम देखा एक दुई तीन चार पाँच छत मन कर सतटा आम थोबा, ठीक अच्छे। सतटा प्लस ये गोटे अच्छी आठटा तेणु आम छटा ये सतटा हम तेणु एठी
ठीक अच्छे आम सतटा ट्राए कराया कौन हो मैंने केतटा कौन हो देखा एक दुई तीन चार पाँच छः सात हाँ ठीक है सतटा होपर आ गए मेन कथा है हॉरिजॉन्टल ऑफसेट वर्टिकल ऑफसेट ए जिनसटा कौन जो मैंने नुआ नुआ शिखुंत ये जिनसटा कम करें ना हॉरिजॉन्टल ऑफसेट मैंने देखो मुझ प्रथम कही थी मेजरमेंट हूँ मैंने मुख्य कथा ठीक अच्छे मुझे कैनसल करुच्छे आउ थे देखा मेजरमेंट हूँ मैंने मुख्य कथा एटा मेजरमेंट यार के सज अच्छी तो यहाँ हूँ 25 मिलीमिटर आम देते मैंने प्रथम आम मापिक 25 mm आउ थे देखेद ये देखो 25 mm लिखाई ठीक अच्छे कंट्रोल ब्लेड सब 25 mm तो यही जिनसटा को आम कौन करवा 25 mm ये जिनसटा को जदि आम एम थोबा बुझे कि तो या भितर जो गैप रहा यारि भितर मानने यहीटा आउ एटा या भितर जो गैप रहा से गैप रहा दरकार तो अनुमान भाव में आमको दुई मिलीमिटर किंवा 3 mm आमको ये देवाई पड़ो मन कर 2 mm देवा तेणु यहीटा रहा 25 आदि आम 2 mm बढ़ेगा तेल के 27 जापरले हिसाब यहीटा मन करूँ रहा यहाँ अच्छी आम 25 तेणु आमको ये गोटे गैप ये गोटे ग्रीन लाइन में टाणी दूसरी देखो ये गोटे ये जो गैप या भितर आते गैप जो रहा मन कर 2 mm रेणु 25 + 2 mm के 27 तेणु आमको कौन करने पड़ो मुझे अलरेडी कॉपी करदे कॉपी करवा दरकार नहीं कॉपी कर दिंतु आपड़ी वीडियो देखुं तेल मानने जहाँ कहूँ भल फॉलो कर देखु यहाँ मुझे कॉपी करदे है राइट क्लिक करी कॉपी करी तापरे एडिट को जाऊँ पेस्ट मल्टीपल को जाऊँ कॉपी सातटा कर दूसरी सातटा कॉपी तार हॉरिजॉन्टल स्केल रे हॉरिजॉन्टल ऑफसेट रे एटी मु करबी 25 + 2 ता माने 27 करूची एटी वर्टिकल ऑफसेटा 0 करूची हला ओके रे क्लिक करूची देखो एटी ऑटोमेटिक हरि से रहिगला ठीक अछि देखो एटी सातटा एक्चुअली अधिक हे गला एटी मु ओटे डिलीट कर दउची तो एई जिंसटा को आमे ओटे माने केमति पूरा इक्वल भाव रे सब जाक गोटे मेजरमेंट रहीगला तापर मन करूँ एटा टी यार ग्रीन लाइन टा टे देखते बाहर पड़ जाए तो ग्रीन लाइन टा आमको सेमती आपको बढ़ेगा पड़ो तेणु फाइल क्लिक करके डॉक्यूमेंट सेटअप क्लिक करके जो इनसाइड अच्छे ये 10 करुच्चे आउटसाइड भी 10 करुच्चे टॉप 15 था बॉटम भी 15 था ओके क्लिक करुच्चे ये घुंची गला तो ऑल सिलेक्ट कर दूसरी पॉइंट टूल यटा को टे आड़क मुझे देदेली जापारे फंडा यार मैंने फंडामेंटल जापारे तापर मुझ करी ना देखो आपको ऑल सिलेक्ट कर दूसरी हला पॉइंट टूल कौन कर ना ये क्लिक करल सिलेक्ट करल सिलेक्ट करापर आपको कॉपी कर दूसरी राइट क्लिक करपी कली कॉपी कलापर से ही एका फॉर्मूला एडिट पेस्ट मल्टीपल ये आ गए इंपोर्टेंट कथा मन रखु हॉरिजॉन्टल ऑफसेट आमको कौन करने पड़ो ना 0 करने पड़ो जापारे तो ये 0 करने पड़ो वर्टिकल ऑफसेट रे आम देवा आप गोटे अनुमान कहले देखिया वर्टिकल ऑफसेटा ये आमको केवाई पड़ो वर्टिकल ऑफसेट आमको केवाई पड़ो ना 10 जेहेतु आम 25 mm रे 10 mm करते तेणु ये देवाई पड़ो 10 + 2 ताने 12 देवाई पड़ो बुझिपारे ये वर्टिकल ऑफसेट है 12 10 mm आम देते बर्तमान वर्टिकल ऑफसेट दे 12 ताने 10 cm + ये जो गैपटा यो गैपटा आम करवा जेहेतु ये आम 2 रखी भी आम से 2 रखा तापर ये तेणु हॉरिजॉन्टल ऑफसेट रे करिबा 0 वर्टिकल ऑफसेट रे करिबा 12 अच्छा 10 जदि करिबा एटा पूरा लागि जिवो तारि पाखरे पाखरे लागि जिवे अच्छा तारि तापर आमे कोन करिया ना एठी 7 बदल रे जेहेतु आमर एटा हाइट अधिका अछि तेणु 7 बदल रे आमे अधिका करि परबा मन करन मु एठी 15 करूछि 15 टा आमर दरकार तेणु ओके रे क्लिक करूछि देखन त तळो तळ सब जाक एमआर पूरा गोटी लाइन रे एकत्र पड़ि जिवो देखिले कंट्रोल 0 मारली प्रेस कली 15 नुहे आम ये 20 भी करते भी होता आउ थे यू डिलीट कर दूसरी टी बड़ कर दूसरी हाँ तापर एडिट क्लिक कर मल्टीपल क्लिक कर देखो मुझे 15 अच्छे 20 करदे ठीक अच्छे तापर ओके क्लिक कर दूसरे पेज सारा एमती होगा तो ये है सांग मैंने प्रोसेस ना सांग मैंने आउ किसी मत मानते डाउट रहा आउ मैंने क्लीयर भाव में मुझे बुझाऊँ जदि आप बुझीपारे ना तो
मैंने कौन संसार कौन एमती भिड ना जोटा कि आपड़ मैंने हिंदी हो कि इंग्लीश हो बुझे पारे हिंदी तो एमती चैनल मुझे देखनी जोटा कि मैंने एमती मैंने अटोमेटिक भाव में कराए हिंदी जो चैनल गुड़ाक अच्छे से सब मानुआली से सब पक देखते कितु यहाँ हूँ प्रोसेस तापर आप एमआरपी जो रही है जो फाँका जगह रही है तो मैंने ओभियसली आपको मैंने रखिए कारण यहाँ हाथ में लिखा जाए कौन जानपारे तो यहाँ प्रोसेस तो या जो डिजिटल प्रिंटर में कढ़ा हे सी गोटे स्वतंत्र प्रकार मैंने अठा कागज थाए जोटा कि चिरीकी आस्ते आस्ते चिरीकी सब लग जाए तो सांग आशा करूँ आज भिड आपन को भल लगे जदि आप पेज मेकर फोटोशॉप क्रिएटर कोर्स नेबापी चाहूँगी तेल मत जोजोग करूँ आ बही भी जब नापी चाहूँ मोर सब प्रकार बही भी अवेलेबल अच्छी फोटोशॉप पेज मेकर क्रिएटर फंडामेंटल कंप्यूटर फंडामेंटल माइक्रोवर्ड एक्सेल पावर पॉइंट फोटोशॉप एगुरा सब बही गुड़ाक सब अच्छी सब जगह ओडिया भाषा लिखाई जदि आप चाहिए तेज मतलब मेसेज करूँ फाइनाली थैंक्स फॉर वाचिंग।